ये है घी और ये है अदरक बारीक कटा हुआ, और ये हो गया अनियन। और इसे अच्छी तरह पकाइए, अदरक, घी और जिंजर को। उसके बाद इसमें थोड़ा सा गुड़ जागरी मिलाकर ठंडा होने के बाद बच्चों को पिलाइए। खांसी, जुकाम, आपका सर्दी सब ठीक हो जाए। देखिए, इसे अच्छे से पका लीजिए और ठंडा होने के बाद छोटे बच्चे को दीजिए, 5 साल का। देखिए, ये ठंडा बिल्कुल हो गया है, अब मैं छोटे बच्चों को दूंगी।